ओला S1 Pro का पार्किंग सेंसर तो रिप्लेस हो गया था, पर नेक्स्ट स्टेप बाकी था और एक पार्ट ही। शायद आज स्कूटर को पूरा खोलना पड़ेगा। इरशाद भाई इतना स्पीड से खोले कि पूछे मत। ये रहा वो यूनिट जिसको रिप्लेस करना है। खोलते खोलते अंधेरा हो गया, 6 बजने को है और ये करंट भी गया। इतना मच्छर हो गए थे कि क्या बताऊं। मोबाइल लाइट से काम चलाना पड़ा। हो गया रिप्लेसमेंट। अब सब पार्ट्स को लगा देते हैं। पर और एक इशू था, हेड यूनिट में चलाते वक्त साउंड आता था। लास्ट टाइम जो आए थे वो बोले कि ये नॉर्मल है, पर इरशाद भाई को पता था कि इसमें प्रॉब्लम है। अंदर एक क्लिप टूट गया था तो हो गया था थोड़ा ढीला। उसे खोल के ठीक कर दिए और करंट भी आ गया था। ये मेरा स्कूटर आ गया टेस्टिंग से। अब सब जबरदस्त है। क्वालिटी सर्विस के लिए इरशाद भाई को एक लाइक तो बनता है। मिलते हैं अगले वीडियो में।